बाय बेबी। ओके बाय। भैया कुछ दे दो भैया। भगवान आपको भला करे साहब। चलो बेबी। धोखेबाज औरत अपने पति के काम पे जाती अपने बॉयफ्रेंड के साथ घूमने चली गई। आने दे इसके पति को, शाम को सब बताता हूँ। साहब मुझे आपको कुछ बताना है। हाँ बताओ क्या हुआ। आपकी बीवी का चक्कर किसी और के साथ चल रहा है। बेटा मेरी वीडियो को ऊपर मत करना, आज तुम्हारे घर खुशखबरी आएगी। मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे और जाते जाते कमेंट में जय मां लक्ष्मी। आपके ऑफिस जाते ही ना अपने बॉयफ्रेंड के साथ घूमने चली जाती है। चलो अंदर। वाह क्या मुस्कुराहट है, जैसे मुंह में लिया हो आज ही। भाई मुझे भी आज तुझे कुछ बताना है। हाँ बताओ साहब। पति तो वही है, बॉयफ्रेंड में हूँ।